वेलकम फ्रेंड्स। आज हम बात करेंगे इस 4440 सिंगल आईसी एम्पलीफायर के बारे में। तो ये एम्पलीफायर अभी बहुत ही पॉपुलर सा एम्पलीफायर है। हर कोई टोटो में ऑटो में चल रहा है ये एम्पलीफायर। तो ये एक सिंगल आईसी 4440 एम्पलीफायर है और इसका कनेक्शन भी काफ़ी इजी है। ये 6+6 को आउटपुट दे देता है और क्लास AB के होने के कारण इसका गेन बहुत ही हाई है। इसका कनेक्शन हम पहले समझा देते हैं। देखिए यहाँ पर जहाँ डायोड लगा हुआ है यहाँ पर इसका प्लस और ये हो गया इसका ग्राउंड, और इस तरफ स्पीकर का कनेक्शन है। यहाँ पर स्पीकर का प्लस माइनस, और इस तरफ देखिए यहाँ पर इसका ऑडियो इनपुट का कनेक्शन है। ये लेफ़्ट राइट और यहाँ पर कोई सा भी ग्राउंड है। तो फटाफट इसका कनेक्शन करते हैं और इसका आउटपुट देख लेते हैं कैसे इसका आउटपुट है। तो इसको पावर देने के लिए दोस्तों हम एक DC फीमेल सॉकेट का यूज करेंगे। तो इसको कनेक्शन आप देख लीजिए, ये इसका हो गया प्लस, वो बहुत ही प्रॉब्लम हो रहा है दोस्तों। थर्ड हैंड के चलते इतना प्रॉब्लम हो रहा है दोस्तों। यहाँ पर इसका पावर इनपुट का कनेक्शन हो गया है। अब स्पीकर का कनेक्शन करेंगे। स्पीकर दोस्तों हम ऐसे ही 10 वाट का स्पीकर लिए हुए है, तो इसी के साथ हम इसको टेस्ट करेंगे। दोस्तों वीडियो लंबा ना हो इसीलिए हम कनेक्शन कर लिया है। इसका जो दोनों एक टर्मिनल दोनों को एक करके हम इसका ग्राउंड में दे दिए और एक एक लेफ्ट राइट हम यहाँ पर और यहाँ पर कनेक्शन कर दिए हैं। अब बारी आता है इसका दोस्तों ऑडियो इनपुट देने का। तो मैं इस मॉड्यूल का यूज करूँगा और इसको हम एक बैटरी से पावर दे देंगे। तो इसका भी कनेक्शन हम फटाफट कर लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर हम ब्लूटूथ मॉड्यूल का भी कनेक्शन कर दिया है। अब इसको टेस्ट करने का बारी है और इसका दाम हम आपको बता देते हैं। इसका मुझे पड़ा है सिर्फ 80 रुपया। तो 80 रुपये में इसका आउटपुट चेक करेंगे। वीडियो में बने रहिए। अब साउंड टेस्ट करेंगे, देखेंगे इसका आउटपुट कैसा है। दोस्तों हम इसे 12 वोल्ट 2 एम्पियर का पावर एडेप्टर से हम इसको पावर देंगे। ये पावर हम दे दिया है। आप जो ब्लूटूथ मॉड्यूल है इसको हम एक बैटरी से पावर देंगे। तो हम इसको पावर दे दिए है दोस्तों, और देखिए तो हल्का सा नॉइस आ रहा है। इस नॉइस जो आ रहा है दोस्तों हमने आपको दिखा देती है। सील्डेड वायर नहीं यूज किया हम, और मेरे पास अभी है भी नहीं है सील्डेड वायर, इसीलिए देखिए छूटी नॉइस आ रहा है। तो सॉन्ग प्ले करते नॉइस हट जाएगा तो हम सॉन्ग प्ले करके आपको दिखाते हैं।
ऐसे भी एडजस्ट कर, कुछ भी टच कर। दोस्तों बहुत ही अच्छा साउंड क्वालिटी, आप देख सकते हैं कितना लाउडनेस है। तो दोस्तों आप लोग इसका पेरिस के हिसाब से जो 80 रुपये इसका दाम है, वो हिसाब से आप इसको आंख बंद करके ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। लाउडनेस काफ़ी अच्छा है, काफ़ी हाई फाई लाउडनेस है। और दोस्तों लेने के बाद ये हीट सिंक मेरे हिसाब से ठीक ही है, बाकी आप लॉन्ग टाइम चलाएंगे तो इसका हीट सिंक चेंज करके थोड़ा बड़ा हीट सिंक लगा दीजिएगा बस। तो वीडियो पसंद आया तो लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। थैंक यू, मिलते हैं अगला वीडियो में।